यूपी के हाथरस में बंदरों ने छत पर खेल रही 2 साल की बच्ची पर किया हमला। छत से नीचे गिरी बच्ची, सीसीटीवी वीडियो आया सामने। तमिलनाडु बीजेपी अध्यक्ष के अन्नामलाई ने कमल हासन पर साधा निशाना, कहा कमल हासन ने एक राज्यसभा सीट के लिए बेच दी आत्मा। मुंबई पुलिस ने 60 करोड़ की धोखाधड़ी मामले में अभिनेत्री शिल्पा शेट्टी से की पूछताछ। शिल्पा शेट्टी के पति राज कुंद्रा से भी 2 बार हो चुकी है पूछताछ। मुंबई के बर्लिन के पास तेज रफ्तार कार रेलिंग से टकराने के बाद समुद्र में गिरी। कड़ी मशक्कत के बाद पुलिस ने बचाई ड्राइवर की जान। कफ सिरप से हो रही मौतों के बाद जांच में 2 और कफ सिरप से निकले जहरीले, तय मात्रा से ज्यादा खतरनाक केमिकल मिले। मध्य प्रदेश में दोनों कफ सिरप बैन। बिहार विधानसभा का चुनाव लड़ने को लेकर मैथिली ठाकुर का बयान सामने आया। बोली, मैं अपने गांव के निर्वाचन क्षेत्र से लड़ना चाहूंगी चुनाव। यूपी के उन्नाव में पुलिस और शातिर बदमाशों के बीच मुठभेड़, पुलिस की गोली से 2 बदमाश घायल। यूपी के बलरामपुर में अवैध धर्मांतरण का आरोपी छांगुर और उसका सहयोगी, उनके खिलाफ एटीएस ने दाखिल की चार्जशीट में विदेशी फंडिंग कराने के आरोपों की भी पुष्टि। यूपी के बिजनौर में पुलिस और दुष्कर्म के आरोपी के बीच हुई मुठभेड़, पुलिस की गोली से आरोपी घायल। मध्य प्रदेश के सागर में बच्चा चोर को जीआरपी पुलिस ने किया गिरफ्तार। बच्चे को लेकर ट्रेन से जा रहा था आरोपी। बिहार के आरा में एक कार से भारी मात्रा में अवैध विदेशी शराब बरामद, पुलिस ने 2 तस्करों को किया गिरफ्तार। पश्चिम बंगाल में बीजेपी नेताओं पर हमले को लेकर सीएम ममता बनर्जी पर अमित मालवीय ने साधा निशाना। बोले, टीएमसी के गुंडों ने बीजेपी नेताओं पर किया हमला, आरोपियों को सीएम का संरक्षण। यूपी के इटावा में 17 साल से फरार आरोपी शान मोहम्मद को रेलवे पुलिस ने किया गिरफ्तार। स्थान बदल बदल कर पुलिस को दे रहा था चकमा। बिहार के मोतिहारी में भारी बारिश के बाद बाढ़ की चपेट में 2 दर्जन से ज्यादा गांव। बाढ़ से प्रभावित लोगों ने रेलवे स्टेशन पर ही अपना आशियाना बना लिया। छत्तीसगढ़ के धमतरी में डीएमएसपी आवास इलाके में पहुंचा दंतेल हाथी, लोगों में दहशत। यूएन में एक बार फिर भारत ने पाकिस्तान को लगाई लताड़। भारत के स्थायी प्रतिनिधि पी हरीश ने कहा, पाकिस्तान कश्मीर मुद्दे पर झूठ और भ्रम फैलाने की कोशिश कर रहा है। राहुल गांधी के मुख्य चुनाव आयुक्त पर व्यक्तिगत हमलों पर बोले मुख्य चुनाव आयुक्त, कहा राजनीतिक बयानबाजी पर चुनाव आयोग नहीं बोलता, लोकतंत्र में यह सब चलता है। पश्चिम बंगाल में बीजेपी सांसद और विधायक पर हुए हमले की पीएम मोदी ने की निंदा। कहा, यह घटना राज्य की दयनीय कानून व्यवस्था को दर्शाता है। जेएनयू के कार्यक्रम में विदेश मंत्री एस जयशंकर का बड़ा बयान, कहा जब दुनिया में अस्थिरता का दौर तब भारत का उदय, भारत की प्रगति के 3 इंजन, डिमांड, डेमोग्राफी, डेटा। मध्य प्रदेश के सिंगरौली में कलेक्टर ने जिला अस्पताल का अचानक निरीक्षण किया और अस्पताल में गंदगी और डॉक्टर्स की गैर हाजिरी पर नाराजगी जाहिर करते हुए सैलरी काटने के आदेश दिए। उत्तराखंड के चमोली में बद्रीनाथ धाम और हेमकुंड साहिब में लगातार हो रही बर्फबारी, पहाड़ों पर लगातार बर्फबारी से तापमान में आई गिरावट। फिर बदला मौसम का मिजाज, दिल्ली एनसीआर में अचानक हुई बारिश की वजह से तापमान में आई भारी गिरावट। बिहार के छपरा में मूर्ति विसर्जन के दौरान हादसा, आग से स्टंट करते वक्त एक शख्स ने अपने साथी पर फेंका पेट्रोल, व्यक्ति के झुलसने से मची अफरा तफरी। मनाली के ऊपरी इलाकों में बर्फबारी का दौर जारी, रोहतांग पास और अटल टनल में बिछी बर्फ की सफेद चादर। जम्मू कश्मीर के किश्तवाड़ में समय से पहले हुई बर्फबारी से इलाके में सर्दी ने दी दस्तक, मचैल घाटी में जमी बर्फ की मोटी पर। 2 चरणों में होंगे बिहार में विधानसभा चुनाव, 6 और 11 नवंबर को होगी वोटिंग, 14 नवंबर को मतगणना। तिब्बत में माउंट एवरेस्ट के पास बर्फीले तूफान में फंसे 550 ट्रैकर्स, 300 ट्रैकर्स को सुरक्षित निकाला गया, 200 ट्रैकर्स को बचाने की कोशिश जारी। लेबनान में हमले का दिल दहला देने वाला वीडियो सामने आया। इजरायल के ड्रोन हमले में दंपति की मौके पर मौत, चलती कार में आग लग गई। महाराष्ट्र के सोलापुर में 6 साल के बेटे को बचाने की कोशिश में पिता की डूबकर मौत, बांध पर बेटे संग घूमने गए थे, पैर फिसलने से हुआ हादसा। यूपी के हमीरपुर में एक शख्स ने अपनी दादी को पीट कर मौत के घाट उतार डाला। पुलिस के मुताबिक शराब के लिए पैसे न मिलने पर दादी से नाराज था पोता। पीएम मोदी 8 अक्टूबर को नवी मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट का करेंगे उद्घाटन। एयरपोर्ट का पहला रनवे तैयार, दूसरा रनवे 4 साल में होगा पूरा। साउथ एक्टर विजय देवरकोंडा की कार का हुआ एक्सीडेंट। हैदराबाद बेंगलुरु पर बोलेरो कार ने पीछे से एक्टर की कार को टक्कर मार दी। राजस्थान के भीलवाड़ा में शरद पूर्णिमा के मौके पर निकाली गई तिरुपति वेंकटेश्वर भगवान की भव्य शोभा यात्रा। शहर भर में गोविंद का कीर्तन भजन करते हुए निकाली गई पद यात्रा। विजय देवरकोंडा ने सोशल मीडिया पर एक्सीडेंट के बाद सोशल मीडिया पर किया पोस्ट, लिखा कार को टक्कर लगी लेकिन हम सब ठीक। बिहार के सासाराम और स्कॉर्पियो और कार के बीच में हुई टक्कर, सड़क हादसे में 3 की मौत, 2 घायल। बिहार के जमुई में गिरफ्तारी से बचने के लिए घर की पानी की टंकी में छिपा शख्स, तलाशी के दौरान पुलिस ने धर दबोचा।
बुर्का पहने वोटर्स की जांच को लेकर मुख्य चुनाव आयुक्त का बड़ा बयान। बोले जरूरत पड़ने पर बुर्का हटाकर चेक करेंगे। आंगनबाड़ी कार्यकर्ता जांच में सहयोग करेंगे। बिहार के सिवान में मछुआरे के जाल में फंसा 25 फीट लंबा और 50 किलो का विशाल अजगर। मौके पर अफरा तफरी। वन विभाग ने अजगर को सुरक्षित जंगल में छोड़ा। मुजफ्फरनगर पुलिस ने आलम मोहम्मद को लेकर सिर काटने की धमकी देने वाले नदीम को किया गिरफ्तार। 3 दिन बाद पकड़े गए युवक ने थाने में माफी मांगी। आलम मोहम्मद के नारों पर बोले किरेन रिजिजू, ये नारे देश को बांटने की साजिश। देश में सभी धर्म के लोग सुरक्षित और बराबर। इंग्लैंड के पूर्व कप्तान माइकल अथर्टन का बड़ा बयान। कहा भारत पाकिस्तान मैच हो बंद, क्रिकेट अब प्रोपेगेंडा का प्रॉक्सी बन गया। भारतीय क्रिकेटर संजू सैमसन को इंग्लिश प्रीमियर लीग का भारत में ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया। उन्होंने मुंबई में हुए कार्यक्रम में लिवरपूल के दिग्गज माइकल ओवन से मुलाकात की। अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने नई टैरिफ का किया ऐलान। 1 नवंबर 2025 से दूसरे देशों से आने वाले मध्यम और भारी ट्रक्स पर 25% टैरिफ लागू। कॉमेडियन और कंटेंट क्रिएटर तन्मय भट्ट बने भारत के सबसे अमीर यूट्यूबर। तन्मय की कुल नेटवर्थ 665 करोड़ रुपए। कोशी बैराज से छोड़ा गया 5 लाख क्यूसेक से ज्यादा पानी। मधुबनी के मधेपुर प्रखंड के कई गांव पानी में डूबे। कन्नड़ सिनेमा की ब्लॉकबस्टर फिल्म कंतारा चैप्टर 1 का बॉक्स ऑफिस पर रिकॉर्ड तोड़ प्रदर्शन। फिल्म ने सिर्फ 3 दिनों में 162 करोड़ 85 लाख रुपए की कमाई की। पिछले 24 घंटे में क्रिप्टो करेंसी बिटकॉइन के निवेशकों को भारी नुकसान। बिटकॉइन के मार्केट कैप में दर्ज की गई 1,78,000 करोड़ की गिरावट। गजा युद्ध खत्म करने को लेकर ईरान का बड़ा बयान। कहा हम हर शांति पहल का स्वागत करेंगे। लेबनान में हमले का दिल दहला देने वाला वीडियो आया सामने। इजरायल के ड्रोन अटैक में दंपति की मौके पर मौत, चलती कार में लगी आग। अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने नए टैरिफ का ऐलान कर दिया। 1 नवंबर 2025 से दूसरे देशों से आने वाले मध्यम और भारी ट्रक्स पर 25% टैरिफ लगेगा। और जम्मू कश्मीर से अभी खबर सामने आ रही, जहां पर खराब मौसम की वजह से लगातार तीसरे दिन भी वैष्णो देवी की यात्रा कैंसिल रही। श्री माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड के मुताबिक मौसम विभाग की ओर से जारी खराब मौसम की चेतावनी को देखते हुए यात्रा को रोक दिया गया है। अब यात्रा कल यानी 8 अक्टूबर से फिर से शुरू की जाएगी। कटड़ा और त्रिकुटा पहाड़ियों पर तेज बारिश और फिसलन के चलते प्रशासन ने श्रद्धालुओं की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए ये कड़ा फैसला यहाँ पर लिया। यानी यात्रा 3 दिनों तक यहाँ पर देखिए रोकी गई थी और आज एक आखिरी दिन है, क्योंकि आज भी मौसम लगातार वहां पर खराब हो रहा है। फिसलन बढ़ गई है, बारिश लगातार हो रही है, मौसम में भी गिरावट दर्ज की गई है। ऐसे में ठिठुरन भी वहां पर बढ़ सकती है। इन तमाम कारणों को देखते हुए, मौसम विभाग की चेतावनी को देखते हुए ये फैसला वहां पर श्राइन बोर्ड की ओर से लिया गया। लेकिन कल से फिर से यात्रा शुरू हो जाएगी।